इंडिया का निकल आ रहे नहीं लोग भीग रहे कितना उनको मजा आ रहा होगा। कुछ दिन बाद बरसात मिली है, लोग अभी भीगने का मजा आ रहा है। आज लखनऊ में बहुत तेज बारिश है। अपने दोस्तों के साथ बारिश का एंजॉय करने निकला हूँ। पांडे जी बैठे हैं एकदम आने वाली पिक्चर, लेकिन एक पिक्चर कई बार देखते रहे। अमिताभ बच्चन की दान लवारिस 2 रुपये में, अब 5 रुपये बालकनी होती थी तो 5 रुपये और मुगल खाना 30-35 थे। एक अमिताभ बच्चन की पिक्चर लगे तो 3-4 महीने बाद दूसरी पिक्चर आए। अब तब तक हम लोग को 10 पैसे बचा के समझने से 2 रुपये निकालने होते थे। 2 रुपये जुटा के सेकंड क्लास कभी कभी सबसे आखिरी वाली सीट मिले और वहीं से अमिताभ बच्चन की पिक्चर देखे बोलो। और एक बार 2 रुपये में जुटे तो हमारा दोस्त आ गया साथ में, हम भी चलेंगे। अब पैसे देखोगे तो हमने कहा चलो पहले दोनों लोग देख चुके कई बार, तो लंच में हम जब इंटरवल के पहले हम आएंगे, इंटरवल के बाद में लो आधा देख लेना। ऐसी पिक्चर देखी थी बहुत बढ़िया। वॉकिंग पिक्चर हम तो उसमें घड़ी भी नहीं होती थी हाथ में, उसको अंदाज बता देते रहे इतने देर में आ जाना। अच्छा लंच होगा तो वो आधा घंटा पहले उसको भी तो देखनी होती थी। वो आधा घंटा पहले आके बैठ जाए। ऐसे अमिताभ बच्चन की दीवानी को